दोस्तों, आज हम एलोवेरा की देखभाल के बारे में बात करेंगे। अक्सर एलोवेरा के गमले में ऐसे छोटे छोटे पौधे निकल आते हैं जिनको हमें निकालकर दूसरे छोटे गमले में लगा देना चाहिए। अगर हम इन्हें नहीं निकालेंगे तो बड़े छोटे दोनों ही पौधों की ग्रोथ रुक जाएगी। अगर एलोवेरा को आप धूप में रखेंगे तो इसके पत्ते पीले होने लगते हैं। इसे वापस से हरा बनाने के लिए आप इसे सेमी शेड एरिया में रखा कीजिए। एलोवेरा को कम पानी की जरूरत होती है। इस कारण आप इसमें पानी तभी डालें जब इसकी मिट्टी सूखी दिखे। ज्यादा